हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे अस्थाकाइन डीएक्स सिरप के बारे में। आइए जानते हैं अस्थाकाइन डीएक्स सिरप क्या है, इसका इस्तेमाल मुख्य रूप से कौन-कौन सी बीमारी में किया जाता है। तो आइए चलते हैं, बताते हैं। अस्थाकाइन डीएक्स सिरप का इस्तेमाल मुख्य रूप से खांसी में किया जाता है, जैसे सूखी खांसी के लिए, एलर्जी खांसी के लिए, सर्दी खांसी के लिए, जुकाम के लिए, नाक बहना, नाक से पानी आना, छींके आना आदि में अस्थाकाइन डीएक्स सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। और इसे दोस्तों अस्थाकाइन डीएक्स सिरप की बात करें तो यह पूरी तरह से शुगर फ्री सिरप है। आइए दोस्तों इसकी डोजेस की बात करें तो